क्षेत्र में भी कमाल करुछि एआई रोग निरीक्षण और रिपोर्टिंग पाई कर्नाटक स्वास्थ्य विभाग आउ गोटे पाद आगक बढ़ाई एवं स्मार्टफोन आगे कासिले जना पड़ो रोग ये आप्र ना हेउछि श्वास दिल्ली एम्स देला यह श्वास आप को मंजूरी जदि आपण को काश हेउछि ताले काशर कारण बा रोग चिन्हाइब आप जदि आपण आप खोली स्मार्टफोन आगे काशिबे से शब्दरू ही रोग चिन्हिब श्वास आप एथिरे जणे व्यक्ति को मात्र 15 सेकेंड पाई मोबाइल सामने काशिबाकु पड़िबो एआई आप फुसफुस स्वास्थ्य परीक्षा करी टीबी आजमा भली रोगर प्राथमिक सूचना दे पारिबो एई आप काम करूछि कि नाही एहा आमे कहूनु एहा एक रिसर्च रु मध्ये जणा पड़छि एम्स रो गवेषक माने एहार परीक्षा करी एहा 80 रु 90% पर्यंत सठिक फलाफल पाई परिछन्ते ग्रामांचल जोठी मेसिन सुविधा नाही सेठरे आप बहु सहाय्य करूछि बोली कहा जाउछि विशेषज्ञ माने मत दियंती जे एही भली डिजिटल टूल्स भविष्य में हेल्थ मॉनिटरिंग को सहज करि परिबो विशेषकर से मानक पाई जे माने बा जे मानक पक्षरे बारंबार हॉस्पिटल जिबा कष्टकर होइथाय।